कल्याण डोंबोली प्रश्न है ये कल्याण कल्याणी में जो समस्या चल रही है या आपको क्या लगता है कि कल्याण डोंबोली में कौन से प्रकल्प चालू होने चाहिए कौन से प्रकल्प होने चाहिए क्या बोलेंगे इस बारे में आप सबसे पहले तो रोड का डेवलपमेंट जो है वो होना चाहिए ठीक है जो ब्रिजेस बन रहे हैं उनके काम फटाफट पूरा होना चाहिए उनके वजह से पोल्यूशन बढ़ रहा है पोल्यूशन की वजह से बच्चे बीमार पड़ रहे हैं बहुत तकलीफ़ हो रही है यहाँ पे तो जो भी कार्य जो है वो जल्द से जल्द पूरा करना चाहिए तो ट्रैफिक का इशू सॉल्व हो जाए दो तीन एरियाज है वहाँ पर बहुत ज़्यादा होती है जैसे शिवाजी चौक एरिया हुआ सजानंद चौक हुआ और सेशन रोड हुआ वहाँ पे सॉल्व हो गया तो भी बहुत अच्छा हो जाएगा एक है एम्बुलेंस के लिए एम्बुलेंस को जाने के लिए बहुत जगह जगह नहीं रहती है तो उनके लिए थोड़ा बहुत ऐसा सिस्टमेटिक हो कि उनको सबसे पहले प्रायोरिटी दे पब्लिक ने जगह देनी चाहिए तीसरा अपना मेट्रो जो है मेट्रो का काम भिवंडी से कल्याण तक कब आएगा कोई अभी तक पता नहीं है हम लोगों को, को 2018 में मोदी जी आए थे उसका अभी तक ये नहीं है तो जो भी हमारे इधर सरकार आहे हा इतकाही चालकार जलद ते जल्द हमारे कल्याण का प्रॉब्लेम सॉल्व करे कल्याण आपला कल्याण आपलं कल्याण तर कल्याण डोंगरी आधुनिक हॉस्पिटल हॉस्पिटलची ओपनिंग व्हायला पाहिजे जसे आपले इथले आहेत जे आहेत ते जास्तीत जास्त मुंबईला पळतात ती सेवा त्यांना इथं कल्याणमध्ये मिळत नाही तर ती सेवा कल्याणमध्ये मिळावी दुसरी मोठी जी, भाई आनी जी पाली के डी एम सीचे आणि जे महापालिकेचे जे माणसं आहेत जे माणसांना चांगलं कॉपरेट करायला पाहिजे तर त्यांना वारंवार बाहेर वेटिंग करावं लागते किंवा ते ह्याच्या थ्रू त्याच्या थ्रू न जातात त्यांचं डायरेक्ट काम व्हावं दुसरं तसं अजून जे मोठमोठ्या सोसायटीमध्ये घंटागाडी असते कचऱ्याची गाडी वगैरे येते ती लवकर वेळोवेळी येत नाही त्याच्यावर सुधारणा झाली पाहिजे राहिला मुद्दा कल्याणच्या ट्रॅफिकचा तो तर हळूहळू सॉल्प होतो येतोय पण ह्या निवडणुकीनंतर तो लवकरात लवकर सॉल्व व्हावा ही त्यांना रिक्वेस्ट आहे